हेलो मिस पूनम, प्लीज पिक अप द कॉल। पूनम जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। मिस पूनम, कोई आपको बहुत ही अर्जेंट कॉल किया है, कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। मिस पूनम, किसी ने आपको बहुत ही अर्जेंट कॉल किया है, आप किस काम में व्यस्त हैं पूनम जी, कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगी और बात नहीं हो पाएगी। पूनम जी, कृपया अपना फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए।